लिंक अप है मतलब 1000 और 1300 के बीच का ट्रांजैक्शन दोनों में दोनों कंपनी कोड में ट्रांजैक्शन होता है। हाँ हेलो। वो बदल से शुरू किया है। लिंकअप है मतलब 1000 और 1300 के बीच का ट्रांजैक्शन दोनों में दोनों कंपनी कोड में ट्रांजैक्शन होता है। हाँ हेलो। हाँ वो बदल से शुरू किया है। लिंकअप है मतलब 1000 और 1300 के बीच का ट्रांजैक्शन दोनों में दोनों कंपनी कोड में ट्रांजैक्शन होता है। हाँ हेलो। हाँ वो बदल से शुरू किया है। लिंकअप है मतलब
1000 और 1300 के बीच का ट्रांजैक्शन, मतलब दोनों में दोनों कंपनी कोड में ट्रांजैक्शन होता है। हाँ। हेलो। हाँ, तो वो पता नहीं इसने क्यों किया है। लिंक अप है, मतलब 1000 और 1300 के बीच का ट्रांजैक्शन, मतलब दोनों में दोनों कंपनी कोड में ट्रांजैक्शन होता है जनरली। हाँ। हेलो। हाँ, तो वो पता नहीं इसने क्यों किया है। लिंक अप है, मतलब 1000 और 1300 के बीच का ट्रांजैक्शन, मतलब दोनों में दोनों कंपनी कोड में ट्रांजैक्शन होता है जनरली। हाँ। हेलो।